हजरत मुहदस ने जौजी ने लिखा है कि हजरत हबीब अजमी एक बुजुर्ग थे उनके पास एक शख्स अक्सर आता था बड़ा मालदार था एक ही बेटी थी वो भी टांगों से माजूर थी तो आप अक्सर उसको कहते हैं कि तू तोबा कर अल्लाह की बारगा में रुजू कर एक वक्त ऐसा आता है कि फिर इंसान का जब कोई अपना नहीं रहता फिर उसे मुसल्ह याद आता है लेकिन अगर मुसल्हे की आदत बचपन से पड़ जाए न तो फिर जरा आसान होता है अल्लाह से दिल लगाना अक्सर आप उसको कहते कि ठीक हो जाए कि तो बेटी है वो भी बेचारी माजूर है तो कहां दौलत ले जाएगी आज करता हूं हम तारीखे देते रहते हैं ना अल्लाह ताला को मावज रमजान से मैंने नेक हो जाना है उमरा करके आऊंगा तो फिर मैं पक्का नमाजी हूं खुद हा बंदो किसने तुझे बताया कि रमजान तक तू जिंदा रहेगा किसने खबर की कि उम्र करने तक तू बचेगा हजरत अबीब अभी उसको कहते तो कहता बड़ी जल्दी ठीक हो जाऊंगा एक दिन सवेरे सवेरे तोबा करने आ गया आपने फरमाया क्या हुआ कहने लगा हजरत जी कल एक पंद्रह साल का नौजवान मिला है और मुझे तौबा करा गया मजा ही इस उम्र में अल्लाह अल्लाह करने का नबी करीम से मोहब्बत भी करनी हो तो यही उम्र है इश्कू खेड़ फिर मैन खेडा भुलद भूल देया नु। फिर ओद ही रुल गई हैदर शाह इस गली कदे ना रुल दी पर रुल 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 गई जिन लोगों ने अबू जाल को कत्ल किया था उनकी उम्र भी पंद्रह साल थी हम तो बड़े ही नहीं ना होते सारी जिंदगी ना हमें को बड़ा होने देता है हम बड़े ही नहीं होते ये तो उम्र है कुछ कर गुजरने पंद्रह साल का नौजवान तोबा करा गया तो आप मुझे तभी अजमी करने लगे वो कैसे कहने लगा हजरत जी मैं कल मंडी गया था मुझे कुछ सामान खरीदना था तो बगदाद के बाजार से मैंने मछली खरीद ली दस किलो बाकी भी सामान तब खुद ले जा नहीं सकता था तो मजदूर आपको पता है बेचारे आदमी सड़कों पे तो बैठे तो मजदूर बैठे थे तो उनमें एक नौजवान चौदह पंद्रह साल का चेहरे पे बड़ी रोशनी मैंने उसको कहा बेटे मजदूरी करोगे कहने लगा हजूर मजदूरी भी करता हूं पढ़ाई भी करता हूं और जो अल्लाह को मंजूर हो उसकी इबादत भी करता हूं मैंने उसे कहा कि ये मेरा सामान है फुलान जगह पहुंचाना क्या लोगे कहने लगा तीन दिन मजदूरी सौदा तय हो गया उसने सामान उठा लिया कहते हैं रस्ते में जोहर का वक्त हो गया कहने लगा चाचा अगर इजाजत दो तो नमाज पढ़ दो पंद्रह साल का जवाब कहते मैं रख के ना वहां सामान तो फट्टे पे बैठ गया वो तो नमाज पढ़ने चला गया बाकी लोग देर से आए वो बच्चा जल्दी आ गया मैंने कहा बेटे आप जल्दी आ गए कहने लगे नफल छोड़ दिए अब यही ना ना समझ लें कि काम चोर है मैं बाद में पढ़ लूंगा कहते हैं वो दोपहर का वक्त रमजान भी नहीं था मैं उस बच्चे को नौजवान घर ले गया और मैंने अपनी बीवी से कहा कि बड़ा नेक है नमाजी है और रास्ते में यह भी हुआ है कि मैंने उसे एक दफा कहा है कि ये मुझे थोड़ी देर के लिए दे दो गर्मी बड़ी है तुम्हें पसीना आ रहा है मैं उठा लेता हूं कहने लगा नहीं चचा, मैं रिस्क हलाल खाता हूं अगर आप उठाएंगे तो मैं तीन दिनार मजदूरी पूरी नहीं लूंगा फिर पैसे कम करूंगा मैंने तय किया है कि उठाऊंगा तो कहते हैं मैंने अपनी बीवी को बताया तो बड़ी मुतासिर हुई कहने लगी दोपहर का खाना पक गया उसे को रोटी खा ले रमजान भी नहीं था कहते मैं बाहर निकला उसको तीन दिन आरामaye तो मैंने कहा बेटे एक बात मेरी मानोगे कहने लगा बताइए मैंने कहा खाना पकाए खा लो कहने लगा मैं माफी चाहता हूं मैंने रोजा रखा हुआ है हुजूर ने हुक्म दिया हुक्म नबी करीम ने हुक्म दिया बुखारी मुस्लिम की हदीस है फरमाया नौजवानों अगर तुम्हारे पास ताकत है तो निकाह कर लो वरना रोजे रखो हुक्म दिया या निकाह और या रोजे ये सरकार का हुक्म है भाई नफली रोजा नफ्स की कुतों को कुचलता है इंसान में नौरानियत तो और रूहानियत लाता है कहते है वो कहने लगा मैंने रोजा रखा है मैं और मुतासर हो गया मैंने कहा आप क्या करोगे कहीं और जाना है कहने लगा नहीं मैं जिस दिन तीन दिनार कमा लेता हूं, फिर मैं मजीद लालच नहीं करता बाकी वक्त या कुरने मजीद पढ़ता रहता हूं या नबी पाक दरू शरीफ पढ़ता रहता हूं हम बताएं तो मैंने कहा कि इफ्तार मेरे साथ कर लो कहते हैं। मैं उसे मस्जिद छोड़ आया और खुद मैं लौट आया इफ्तार के बाद मैं उसे लाया खाना खिलाया इशा पड़ी उसका घर दूर था मैंने ड्राइंग रूम खोल दिया बैठक खोल दी वहीं वो सो गया मेरी बीस साल की माजूर बच्ची कभी चल नहीं सकती थी कोई तबीब कोई हकीम मैंने छोड़ा नहीं था इसको दिखाया ना हो एक ही बेटी वो भी माजूर पैदाइशी उसके कमरे में गए मियाँ बीवी उसे खाना खिला बताया बेटे एक नौजवान है बड़ा नेक है हमारे घर में आज बड़ा परहेजगार पता है हजूर ने क्या फरमाया नबी करीम फरमाते हैं जब नौजवान पड़ता है ना नौजवान तो अल्लाह फरिश्तों के सामने उस नौजवान पर फख्र फरमाता है अल्लाह फख्र करता है कि उम्र देखो देखो ये मेरे मेरी बार का अल्लाह फख्र करता है अल्लाह यानी खुदा खुद मीरे मजलसबू अल्लाह फख्र करता है सोचे तो हमने अपनी बेटी को बताया कि नौजवान और बड़ा नेक है तो कहते हैं वो खाना खिला के हम वापस आ गए आधी रात का वक्त हुआ तो दरवाजे पे दस्तक हुई बच्ची अपने कमरे में सो रही थी हम अपने कमरे में वो बैठक हुई घबरा के उठे कि इस वक्त कौन कौन है दरवाजे पे तो बेटी कहने लगी अब्बा दरवाजा तो खोलना कहते हैं दरवाजा खोला तो बीस साल हो गए थे बेटी को कभी उसने चल के नहीं दिखाया था कभी दौड़ के उधर जाती कभी इधर आती कहती अल्लाह ने मेरी टांगे ठीक कर दी हम दोनों रोने लगे तो कितना करीम है कैसे हुआ बेटे सारा कुछ बेटी कहने लगी अब्बा आपने कहा था ना कि नेक नौजवान आया है तो मेरे दिल में ख्याल आया अल्लाह अगर वाकई ही है तो उसके सबके मुझे शिफाई दे देना तो कहने लगी अभी मेरी दुआ भी पूरी नहीं हुई तो रब करीम ने फजल किया है और मुझे शिफा अता कर दी कहते हम दौड़ के उसके कमरे में गए और जब हमने हाथ रखा तो दरवाजा पहले से खुला था एक खत छोड़ गया था आजकल के पीर की करामत होती तो फेसबुक पर दे देता दे बाकियों को भी जरा बोल पता चले कहते हैं वो खत छोड़ गया अपने बिस्तर पे कि अगर तुम लोगों को मुझसे मोहब्बत हो गई है तो मेरे पीछे ना दौड़ना उस रब की बारगा में झुकना जिस रब ने मेरे ऊपर भी फजल फरमाया है और आप पर भी करम फरमाया मेरे नौजवान दोस्तों ये ये जो बचपना हमें लोग कहते हैं ना भी बच्चे अभी बचे हो अभी जब आप बालिग हो गए तो नमाज फर्ज हो गई सच बोलना जरूरी हो गया रिस्क हलाल खाना जरूरी हो गया शरीय सारी की सारी लागू हो एक तो दरगुजर से काम में दूसरा अपनी जिंदगी के अंदर ख्वाहिशात को छोड़े